નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો અહીંયા મિત્રો આ રીતનું સ્વધ્ય પથિ પોથીના પાઠ નંબર આઠ નું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે મિત્રો આવા સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે शेयर करो तो मित्रों शुरू करिए धोरण पांच विषय हिंदी स्वाध्यन पोथी नो भाग नंबर त्रन नो पाठ नंबर आठ भरत मिला प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर बॉक्स में राइट का निशान कीजिए पहलू किसको आते देखकर लक्ष्मण उत्तेजित हो गया तो भरत बीजू भरत ने राम से क्या मांगा खड़ाव त्रीजु उत्तेजित होना मुहरे का अर्थ है गुस्सा होना चौथों राम को किसने वनवास जाने को कहा था पिता पांचव राम सीता के साथ बैठे थे कुटिया के बाहर प्रश्न बे विकास क्रम के अनुसार उचित क्रम में लिखिए तो पांच वाक्य क्रम तो पहलू, में तो इसमें बेचारे भरत का क्या दोष बीजू मुझे क्षमा कीजिए प्रभु त्रीज भाई भरत मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन्न हूँ चौथू मुझे आप अपने पाव की खड़ाव दे दे उन्हें सिंहासन सी, पर रखकर आपको लौटने तक सेवक की तरह राजकाज करूंगा प्रश्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए भरत को आते देखकर लक्ष्मण ने क्या कहा भरत को आते देखकर लक्ष्मण ने कहा कि हमें सावधान हो जाना चाहिए शायद वे लोग लड़ने के लिए आ रहे हैं

लक्ष्मण की बात सुनकर राम हंसने लगे क्योंकि लक्ष्मण उत्तेजित हो गए और भरत पर बिना बात करने लगे थे भरत क्यों वन में आए थे भरत राम को वन से वापस अयोध्या ले जाने के लिए आए थे और वो राम की राम को ही अयोध्या का राजा बनाना चाहते थे इसलिए वापस ले जाने के लिए आए चौथु राम को वनवास क्यों मिला कई कई ने दशरथ से वचन मांगा कि राम को चौदह वर्ष वनवास मिले और भरत को गदी इसलिए दशरथ जी के कहने पर राम को वनवास मिला पांच राम के पास पहुंचकर भरत ने क्या किया भरत दौड़ते हुए कुटिया के निकट आते हैं उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे तेर वे राम के चरणों में पड़ते हैं राम भरत को उठाकर गले लगा लेते हैं। प्रश्न चार प्रश्न के उत्तर लिखिए पहलू भरत ने राम से क्षमा क्यों मांगी भरत ने राम से क्षमा मांगी क्योंकि राम को वनवास और भरत को राजगदी मिली थी और वनवास दिलाने में भरत का कोई हाथ नहीं था भरत की जगह आप होते तो क्या करते भरत भरत की जगह मैं मैं होते तो भी यही करता, जो भरत जी ने किया। अपने बड़े भाई को ही राजा बनाता त्रीजू भाई हो तो भरत जैसा ऐसा क्यों कहा गया है भरत ने सिंहासन पर न बैठकर राम के खड़ाऊ को सिंहासन पर रखकर उसके लौटने तक सेवक की तरह राजकाज करने की बात की इसलिए कहा जाता है कि भाई हो तो भरत जैसा प्रश्न पांच निम्नलिखित वाक्यों निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए पहलू मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन्न हूं राम भाई भरत से बीजू नहीं प्रभु आपको हमारे साथ चलना ही होगा एक नागरिक राम से त्रीजु आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं है भरत राम से चौथु इसमें बेचारे भरत का क्या दोष है सीता लक्ष्मण से पांचवो अरे ये तो भरत है लक्ष्मण राम से कहते

पहलू यह किस चीज का रेपर है यह मीठा चेवड़ा का रेपर रेपर है बीजू इस चीज का क्या उपयोग होता है तो खाने में यह चीज कब बनी होगी दस अक्टूबर दो हजार पच्चीस चौथो इसका उपयोग हम तीन महीने के बाद भी कर सकते नहीं पांचव यह चीज कहाँ बनी हुई है विलेज पलगाम डिस्ट्रिक्ट मोरबी छठो इस रेपर पर कौन कौन सी जानकारी दी गई है बनाने में लगती सामग्री न्यूट्रिशल इंफॉर्मेशन सातव इसकी कीमत क्या है टेन रुपीज प्रश्न सात निम्नलिखित वाक्य में से संज्ञा परेश जा रहा है तो परेश हिमालय बहुत ऊंचा है हिमालय तीसरा नदी नदी को हम माता कहते माता संज्ञा चौथु गीता खेल रही है तो गीता संज्ञा छे लड़के नाच रहे तो लड़के संज्ञा पुस्तक पढ़ना अच्छी बात है पुस्तक संज्ञा गंगा पवित्र नदी है गंगा પવિત્ર નદી ગંગા સંગના છે આઠમું હમરે દેશ કામે ભારત હે દેશ અને ભારત એ સંજ્ઞા છે નવમું મેં રામાણ સંચ છે દસમું હેડ લગાને ચા પેડ સંજ્ઞા છે પ્રશ્ન આઠ નિમ્નલિખિત સંયુક્તાક્ષર શબ્દો કો પઢીએ એવં લિખીએ મિટી ચિઠ્ઠી ચિન્હ ધ્વનિ ત્રિદેવ ઉદેશ્ય અન શ્રવણ દ્વાર સિદ્ધાર્થ આ રીતના શબ્દો તમારે વાંચી અને લખવાના છે બાજુમાં મિત્રો વિડીયો સારો લાગ્યો તો લાઈક શેર અને સબ્સ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલવાનું નથી પ્રશ્ન નવ સૂચના અનુસાર ઉત્તર લીખીએ પેલું જલ્મે રહેનેવાલે કિસી ચાર પ્રાણી કે નામ પાણીમાં રહેતા ચાર પ્રાણીના નામ મગર મછલી કછુઆ મેંડક બીજું जमीन पर रहने वाले किसी चार प्राणी के नाम गाय भैंस भेड़ बकरिया त्रिजु पेड़ पर रहने वाले किन चार पक्षियों के नाम चिड़िया तोता, कबूतर चार नदियों के नाम लिखिए गंगा गोदावरी यमुना नर्मदा किन ही चार पर्वत के नाम लिखिए गिरनार पावागढ़ चोटीला ધોરણ પાંચ વિષય હિન્દી ની ભાગ નંબર ત્રણ નો આપણે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું મિત્રો આવા સોલ્યુશન મેળવવા માટે ખાસ આપણી ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો મિત્રો સાથે શેર કરો